सर्दी जुकाम से राहत के लिए क्या करना है आपने दोस्तों, ये रामबाण इलाज है अदरक और शहद। अदरक का रस रात मिला ले, इसको गले की खराश के लिए, खांसी में आराम, और तुलसी की चाय जो होती है वो भी बहुत फायदेमंद करती है। तुलसी के पत्ते उबालकर चाय बना ले, इससे आपको बहुत अच्छा आराम मिलेगा, इम्यूनिटी बढ़ा ले और सर्दी की ये कम करती है। जो बच्चों के लिए तो बहुत ही अच्छा रहता है। और हल्दी का दूध बृहस्पति और शुक्र की डिग्री उच्च करता है, और गर्म दूध में हल्दी मिलाकर रोज पिए तो जो दर्द रहता है या गले में सूजन या पैरों में दर्द रहता है उसमें बहुत अच्छा आराम मिलेगा आपको।